नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ मनीशा धिलोरिया स्वागत है आप सभी का नेक्स्ट नाइन न्यूस पर आज हम बात करेंगे होली के उन सदा बाहर गीतों के बारे में जो की हर साल आपको थिरगने पर मजबूर कर देता है बॉलिवूर इंडस्ट्री में एक समय वो भी हुआ करता था जब भारतिय परंपरा को ध्यान में रखते हुए फिल्म निर्माता निर्देशक अपनी फिल्मों में भारतिय संस्कृति और तेहारों को काफी तवज्जो दिया करते थे पुरानी फिल्मों पर अगर आप गौर करें तो उस समय की ज्यादतर फिल्मों में किसी ना किसी त्योहार से जुड़ा गीत हुआ ही करता था और उनमें सबसे ज्यादा होली के सदबार गीतों ने अपनी अलगी जगा बनाई हुई है ऐसे कई मशूर गीत हैं जो की हर साल होली की शान बढ़ा देते हैं उनमें 50 के दशक से लेकर आज तक के गीत शामिल हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि हिंदे सिनमा जगत का सबसे पहला होली सौंग कौन सा है नहीं न तो आईए आज हम आपको बताते हैं बॉली वूट के पहले होली गीत के बारे में सबसे पहला हिंदी होली गाना आजादी से पहले रिलीज हुआ था ये गाना था फिल्म औरत का उस समय के मशूर निर्देशक महभूप खान की इस फिल्म का गाना आज होली खेलेंगे साजन के साथ और जमुना तट पर श्याम खेले होली इंडस्री के पहले होली गीत थे साथ ही आपको बता दूँ कि इसी फिल्म को बाद में महभूप खान ने मदर इंडिया के नाम से फिर बनाया फिल्म मदर इंडिया में उन्होंने होली गीत को भी फिर से वही खास जगा दी इस फिल्म का फेमस गाना काफी हिट हुआ था और आज भी वो गाना लोगों को काफी भाता है वो गाना है आई रे कनाई रंग चलके होली आई है जब सिनमा का परदा ब्लैक एंड वाइट हुआ करता था तब होली के गाने बेहत रंगीन हुआ करते थे और यही वज़ा है कि स्क्रीन कलरफुल होने के बाद भी आज दर्शक वही पुराने फेमस होली गीत सुनना पसंद करते हैं जब बड़ा परदा रंगीन हुआ तो उसके साथ भी कई हिट होली गीत आए जिन पर थिरकने से आप खुद को रोक नहीं पाते फिल्म शोले के सौंग होली के दिन दिल खिल जाते हैं काफी छाया रहा साथ ही रंगबर से होली आई रे मस्तानों की टोली मल्दे गुलाल मोहें होली खेले रगुवीरा जैसे मशूर गीत आज भी लोगों के दिलों में खास जगा बनाए हुए हैं इसी के साथ अगर बात करें आज की पीडी की तो आज भी होली के कई मशूर गीत हैं जो की युवाव को काफी भाते हैं इन गीतों में शामिल है लहू मू लग गया बलम पिछकारी और लेस्ट प्ले होली तो ऐसे ही और भी खबरों के साथ हमार साथ बने रहिए देखते रहिए नेस्ट नाइन न्यूज